खराटे लेना। एक कपल मेरे पास आया हुआ था, तो बेसिकली वो दोनों ओवरवेट है, दोनों को स्नोरिंग होती थी, लेकिन एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाते थे कि हाँ, इनको खराटे ज़्यादा आते हैं। तो वाइफ बोलती थी हस्बैंड के बारे में, हस्बैंड बोलता था वाइफ के बारे में। क्योंकि खराटे लेने वाला जो होता है उनको मालूम नहीं होता है। खराटे लेने का जो निज़ाम है ये नेक मसल्स के साथ या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के साथ इसका कंसर्न होता है, नेजल साइनसेस के साथ कंसर्न होता है। हाँ, यंग एज में तकरीबन ये खराटे कम लिए जाते हैं। लेकिन जब ये एक दूसरे को इल्ज़ाम लगाते हुए ये बता रहे थे कि जब ये सुबह जागते हैं तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे पूरी नींद नहीं की होती है, और रात को आधी आधी रात को कहीं अचानक उठ जाते हैं। तो वही मैंने समझा कि ये मुनासिब कि आपके साथ मैं खराटे के बारे में जो बताऊं, क्यों सोकर एक शख्स रात को अचानक उठ जाता है और सांस बंद हो जाती है, उसको स्लीप एपनिया वगैरह बोलते हैं। कुछ खराटों में क्या क्या नवीयत होती है, एपनिया हो जाता है, सांस रुक जाती है, अरेस्ट तक हो सकता है। यानी कि उसका मतलब है जो खराटे हैं ये बहुत डेंजरस भी हो सकते हैं। बहुत सारे लोगों में खराटे इतने कोई कॉम्प्लिकेशंस पैदा नहीं करते हैं, लेकिन कई लोगों में कहीं ऐसा हो सकता है कि लंग्स में, या आप मान लीजिए अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो होता है, गला जो है, यहाँ पे ऐसे ऑब्स्ट्रक्शन आ जाती है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है। नॉर्मली क्या होता है कि गले का जो सर्कमफ्रेंस है, औरतों का जो सर्कमफ्रेंस है तकरीबन 15 इंच से कम होना चाहिए, और मर्दों में 17 इंच से कम होना चाहिए। लेकिन जब ये एक्सीड करेंगे तो उसका मतलब है आपके गले के इर्द गिर्द फैटी टिश्यू ज़्यादा है, यानी कि आपको ओबेसिटी ज़्यादा है। तो उनका जो झगड़ा चल रहा था आपस में कि इनको ज़्यादा स्नोरिंग होती है, उनको ज़्यादा स्नोरिंग होती है, तो वही मैं बताना चाहूँगा। यहाँ पे एक डिसीजन लिया जाता है, जो स्नोरिंग है वो मेल्स में ज़्यादा है, औरतों में स्नोरिंग तकरीबन कंपेरेटिवली कम होती है। स्नोरिंग ओकेजनली ये हार्मलेस होती है, मगर बहुत ज़ोर शोर से जब आवाज़ें आती हैं और आपके रूम में एक डिस्ट्रप्शन हो जाती है, अगर फ्रीक्वेंट स्नोरिंग होती है, तो बिल्कुल उससे स्लीप अपनिया होता है, उससे एक सीरियस डिसऑर्डर बन सकता है। वो मैं आपको आगे बताने की कोशिश करूँगा। स्नोरिंग क्यों होती है? कुछ मसल्स होते हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं, जो ही आप सो जाते हैं को थ्रॉट की जो मसल्स हैं वो रिलैक्स हो जाती हैं, और रिलैक्स होने से जो एयर पैसेज हैं उनको नैरो कर देते हैं, यानी कि उनका साइज कम कर देते हैं। जो ज़ुबान है या सॉफ्ट पैलेट है ये पीछे फॉल कर देते हैं, और वहाँ पे वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाती है, सीटी की तरह कहीं विसल्स की आवाज़ें आती रहती हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट साउंड्स आती रहती हैं जब आप सो जाते हैं। तो जो जिसको स्नोरिंग हो रही है उसको तो पूरा मालूम नहीं होता, लेकिन जो वॉच करने वाले होते हैं उनको पता चलता है कि किस टाइप की इसको स्नोरिंग होती है। कभी कभी ऐसा होता है जब आप स्पाइन पे सोएंगे यानी कि बैक पे सोएंगे, उस टाइम आपको स्नोरिंग ज़्यादा वर्सनिंग हो सकती है। स्नोरिंग ज़्यादा डीप स्लीप में ऑब्जर्व की जाती है। स्नोरिंग जो है बिल्कुल ऑब्स्ट्रक्शन होती है ब्रीथिंग पैसेज में, खासकर सोने के बाद। इसमें क्या मसल्स जो है थ्रॉट की रिलैक्स हो जाती हैं, और वहाँ जब वाइब्रेशन होती है सॉफ्ट पैलेट टंग वगैरह, और जिन लोगों को ओबेसिटी है, वेट ज़्यादा होता है, या कुछ लोग अल्कोहल लेते हैं, या जिन लोगों के नेजल पैसेज में प्रॉब्लम आती है, डीएनएस होता है, डिविएटेड नेजल सेप्टम जब होता है, और उनमें सीरियस कॉम्प्लिकेशंस ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया हो सकती है। और उनमें जो सोकर कुछ पाजेस ब्रीथिंग रुक सकती है। हाँ, और डे टाइम पे उनको स्लीपीनेस होती है। ये जो कपल्स थे वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि इनको दिन के टाइम भी नींद आती है और थके थके होते हैं, और गाड़ी जब चलाते हैं तकरीबन उनको अलर्ट करना पड़ता है। पानी बोला जाता है कि आप पानी पियो और गाड़ी चलाओ, तो कहीं ना कहीं उनको नींद आने के चांसेस बढ़ते जाते हैं। तो कॉमन काजेज जो है स्लीप अपनिया के या खासकर स्नोरिंग के जो हैं वो रिस्क फैक्टर्स हैं। ओबेसिटी, उनका वेट, उन दोनों कपल का वेट प्रोपोर्शनली ज़्यादा था। बिल्कुल जो थ्रॉट अगर बल्की होगा, सॉफ्ट पैलेट अगर लॉन्ग होगा,
नाक के अंदर कोई पॉलिप्स वगैरह जब होते हैं, डिवेटेड नेजल सेप्टम जब होता है, या कोई लोग सेडेटिव्स तकरीबन लेते हैं, जो जो एज बढ़ती जाती है तो वहाँ पे गले की जो मसल्स होती हैं वो एक्सेसिव रिलैक्सेशन में चली जाती हैं और उनको ये स्नोरिंग ज़्यादा होती है। जितना वेट बढ़ता जाता है उतना चांसेस हैं कि स्नोरिंग के इंसिडेंट्स ज़्यादा बढ़ते हैं। बिल्कुल नाक की इश्यूज जो हैं, नाक के अंदर कंजेशन हो जाना, कॉमन कोल्ड, एलर्जीज या साइनसेस की इन्फेक्शन हो जाना, फ्रंटल साइनोसाइड्स, मैक्सिलरी साइनोसाइड्स, ऐसी कुछ कंडीशन होती है। स्लीप पोजिशन बहुत मैटर करती है। जब आप बैक पर सोएंगे तो आपको स्नोरिंग ज़्यादा होगी। अगर आप साइड पे टिल्ट करेंगे स्नोरिंग कंपेरेटिवली कम होगी। प्रेगनेंसी में स्नोरिंग ज़्यादा हो सकती है क्योंकि हार्मोनल चेंज जब होते हैं और नेज़ल कंजेशन वगैरह ज़्यादा हो जाती है, तो एग्जैक्टली स्नोरिंग एंड प्रेगनेंसी भी एक बड़ा चैलेंज है। जिन लोगों को स्नोरिंग ज़्यादा होती है, अर्ली मॉर्निंग वो थके थके होते हैं, वो उनको सुबह सवेरे हेडेक वगैरह होता है, इरिटेबिलिटी या इरिटेट होते हैं, मेंटल अलर्टनेस इतनी अच्छी नहीं होती है। तो जो स्नोरिंग के बड़े कॉम्प्लिकेशंस हैं, स्लीप डिप्राइवेशन यानी कि नींद का कम होना, और आप अपने परफॉर्मेंस अच्छी तरीके से नहीं कर सकते हो। हाँ, रिलेशनशिप इश्यूज, हस्बैंड वाइफ के ऊपर तोहमत लगाते रहते हैं कि हाँ इसके ऊपर इनको ज़्यादा स्नोरिंग है, उनको ज़्यादा स्नोरिंग है। हाँ, इसको रेक्टिफाई करने की ज़रूरत है, अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। जिनको स्नोरिंग हो रही है उनको मालूम नहीं होता है कि उनको स्नोरिंग हो रही है, दूसरा शख्स उनको बताता है कि उनको स्नोरिंग हो रही है। कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, एवं कार्डिक अरेस्ट तक। आप देखें ब्लड प्रेशर राइज हो सकता है, हार्ट अटैक्स हो सकते हैं, स्ट्रोक्स हो सकते हैं। जैसे मैंने बताया स्लीप एपनिया है, डे टाइम फैटीग होता है, और तकरीबन इस फैटीग से कुछ एक्सीडेंट्स होने के भी खतरात हो सकते हैं क्योंकि गाड़ी चलाते वक्त लोग अलर्ट नहीं होते हैं। ओवरऑल ऑक्सीजन लेवल्स तकरीबन लो रहती हैं। जिन लोगों को भी स्नोरिंग ज़्यादा होती है उनको रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। स्नोरिंग वाले लोग कॉग्निटिव फंक्शन जो हैं अच्छे तरीके से अपने परफॉर्मेंस नहीं कर सकते हैं। स्नोरिंग और स्लीप स्टडी से आपको मालूम हो सकता है कि आपको किस टाइप की स्लीप होती है, कितने स्नोरिंग आते हैं रात में। हाँ, आपको स्मार्ट वॉच आपको कहीं ना कहीं ये बताते हैं कि आपका रेस्पिरेटरी रेट कितना रहा, पाजेस कितने रहे। तो सी पैप कुछ ऐसी मशीन्स होती हैं जिन लोगों को ज़्यादा स्नोरिंग होती है ओबेसिटी की वजह से, तो वो यूज़ करना पड़ जाता है। तो होम रेमेडीज़ क्या होने चाहिए आपको, ये खराटे लेते हैं जो लोग, पहली चीज़ है साइड पोजीशन चेंज करना चाहिए। कोशिश ये करना चाहिए हमेशा राइट और लेफ्ट साइड पे सोना चाहिए। अगर प्रेगनेंसी है तो लेफ्ट लेटरल पोजीशन पे सोना बेहतर है। अगर नॉर्मल लोग बाकी जो हैं उनको राइट लेटरल पोजीशन पे सोना ज़्यादा बेहतर है। जो लोग अल्कोहल या सेडेटिव्स वगैरह लेते हैं उनको अवॉइड कर लेना चाहिए क्योंकि उन लोगों को स्नोरिंग ज़्यादा होती है, वो ज़्यादा विस्लिंग करते हैं, ज़्यादा शोर करते रहते हैं। अपना वज़न जो है उसको मेंटेन रखने की कोशिश करनी चाहिए। एक्सरसाइजेस हैं, कुछ थ्रॉट की एक्सरसाइजेस भी होती हैं। कुछ ऐसा है कि हेड एंड को एलिवेट करके रखना चाहिए, तो जिसमें रेज योर हेड विद पिलोज टू इम्प्रूव एयर फ्लो, ताकि आसानी से हवा का आना जाना फ्लो ईजी हो जाए।